आप देख रहे हैं देसी एक्सपेरिमेंट, और आपने ये चीज सारी देख ली होगी। इससे हम आज बनाने वाले हैं नाव, और हमारे गांव में आ चुकी है बाढ़, और हम इस नाव को इस बाढ़ में अभी बना के चला के दिखाने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के हम पहले बनाते हैं नाव, और जब तक मैं नाव बनाता हूँ आप सभी लोग लाइक सब्सक्राइब एंड कमेंट कर दीजिए प्लीज। तो गाइस हमारी नाव तैयार हो चुकी है, और अभी हमें इसके नीचे सिर्फ प्लेट लगा के यहाँ पर खड़े रहने के लिए स्टैंड बनाना है। उसके बाद हम पानी में डाल के ट्राई करते हैं ये जलती है या नहीं जलती, हमारी किस्मत है वो तो। और गाइस यहाँ पर आप देख रहे हैं बाढ़ अभी भी है, यहाँ पर पानी पानी है हमारे गाँव में, वहाँ तक पानी है, यहाँ जहाँ देखो वहाँ पर पानी है। हमारे घर में भी घुस चुका था पानी। हम इससे बाद में जो ट्राई करने वाले हैं वो कुछ सक्सेस तरीके से ही करेंगे। और हमारे पास आज जो बाढ़ है इसलिए हमारे घर पे कोई सामग्री नहीं थी, इसलिए कुछ हम ठीक से कर नहीं पा रहे। तो अभी हम देखते हैं इसके बाद अगर बारिश होती है और फिर से बाढ़ आती है तो इससे कुछ बेहतर। और मैं तो बस इतना ही बोलता हूँ बाढ़ नहीं आनी चाहिए, क्योंकि आप गांव में देख सकते हैं पानी पानी नहीं है, सभी जगह पे पानी है। आप वहां पर देखिए बहुत पानी है। तो अगली बार हम इससे कुछ बेहतर तरीके से ट्राई करते हैं। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में।